छींक या स्नीजिंग कई कारणों की वजह से छींक आने पर उसे रोकना ज्यादातर लोगों की एक कॉमन आदत होती है। अधिकतर ऐसा तब होता है जब वो किसी मीटिंग में होते हैं, लेकिन छींक के वेग को रोकने से कई मानसिक बीमारियां भी हो सकती हैं, जैसे फेशियल पैरालिसिस, माइग्रेन, सरदर्द, सेंस ऑर्गन्स या ज्ञानेंद्रियों का वीक हो जाना, सिरोअर्थी, इंद्रिय दौर्बल्य, मन्या स्तंभ, अर्धितम श्रुते। छींक हमारे शरीर के लिए एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म की तरह वर्क करता है। आयुर्वेद में इसको रोकने से होने वाले रोगों का ट्रीटमेंट धूम्रपान, स्वेदन, अंजन, नस्य आदि क्रियाओं के द्वारा किया जाता है।